क्या आपका बेबी भी रात में सो नहीं पाता? दिन में वो तो ठीक रहता है बट रात में उसकी नाक ब्लॉक हो जाती है और बहुत कफ भी होता है। तो आज मैं आपके सामने एक रेसिपी शेयर करूंगी जिससे आपके बच्चे की इम्यूनिटी बहुत अच्छे से बिल्ड होगी और वो आराम से रात में सो भी पाएगा। चलिए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ एक रेसिपी। हाफ ग्लास वाटर ले लेंगे, 4 से 5 तुलसी, 1/4 टेबल स्पून अजवाइन और 1 इलायची। जब पानी थोड़ा सा बॉयल हो जाए आप ये सारी चीज़ें इसमें डाल दीजिए। जब पानी हाफ से थोड़ा और कम रह जाए तब आप इसको स्ट्रेन कर लीजिए। 2 टेबल स्पून मॉर्निंग में, 2 टेबल स्पून इवनिंग में आप बच्चे को दीजिए। ही विल फील द डिफरेंस। इसके साथ साथ आप बेबी को दूर से स्टीम लेने दें। इससे क्या होगा, कंजेशन में रिलीफ मिलेगा उसको।